क्या आपकी किचन में सही नाइफ नहीं है, सब्जियों को काटने में परेशानी होती है? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नाइफ सेट विद चॉपिंग बोर्ड। इस सेट में आपको मिलता है एक मजबूत चॉपिंग बोर्ड, सब्जियों को काटने के लिए शेफ नाइफ, फलों के लिए यूटिलिटी नाइफ, ब्रेड काटने के लिए सेरेटेड नाइफ और एक मल्टीपर्पज किचन कैंची। इस नाइफ के शार्प स्टेनलेस स्टील ब्लेड होने के कारण सब्जियां तेजी से कटती हैं और ऑर्गेनिक हैंडल होने के कारण हाथों में आराम भी मिलता है। इसमें आपको हर तरह के नाइफ दिया गया है, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको भी यह शानदार नाइफ सेट परचेज करनी है तो इंस्टाग्राम में कमेंट फॉर लिंक करें और एफबी में वीडियो के कैप्शन में लिंक दिया गया है और यूट्यूब में कम्युनिटी पोस्ट चेक करें।